दादी रेल पटरी के पास एक आम का पौधा लगाती है। उनका तोता रोज तालाब से चोंच में पानी लाकर पौधे को देता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा पेड़ बन जाता है और आम लगने लगते हैं। दादी आम बेचने बाजार चली जाती है और तोता पेड़ की रखवाली करता है। तभी तेज रफ्तार ट्रेन आती है और पेड़ से टकराकर उसे गिरा देती है। तोता जोर जोर से चिल्लाने लगता है। कुछ दिनों बाद उसी जड़ से छोटा आम का पौधा फिर उगाता है, लेकिन दादी और तोता पेड़ को याद करके रोते रहते हैं।